Hello everyone, welcome to Farmer Ox, the way of success. In today's video, we will study about the anti-obesity drugs. So our today's detailed video lecture is based on the anti-obesity drugs and obesity. So various drugs are used in the treatment of obesity like fenfluramine, dexfenfluramine, rimonabant, sibutramine, orlistat and lorcaserin. So these all are drugs which use in the treatment of a obesity, and we can determine the type of obesity by using the body mass index. So in this video we will do detailed information and we will give you detailed explanation about each and every topic. So welcome to Farmer Ox. You can also download our mobile application for test series, video lecture and important study material for GPAT, NIPER, DI and pharmacist exam. Test series are available on our mobile application. Download the Farmer Ox mobile application from Google Play. You will find GPAT test series, pharmacist test series, pharmacy video lectures and drug inspector test series on our mobile application at affordable price at just rupees 100 for 1 year. You can also find the study materials for a GPAT, drug inspector and pharmacist on mobile application. You can also subscribe our YouTube channel for such more educational videos. So first of all, obesity. Okay, it is defined as a excess of body fat. Okay, so obesity matlab ki excess of body fat. Surrogate marker for body fat content is a body mass index, jisko hum BMI kehte hai. And BMI ka jo formula hai, BMI कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं हम? So formula is weight divided by height. Okay, but weight आपको लेना है in unit kilogram, and जो height आप लोगे वो होगी in unit meter square. Then BMI not a direct estimate of a adiposity large muscle mass. So these are the main causes and consequence of a obesity. Obesity के कारण क्या हो सकता है और उसके main causes क्या है? The first one, it is a eating too much. Okay, eating too much is the first causes of a obesity. Then genetics, certain medication, stress, poor sleep and hormonal imbalance. So इतने जो main causes है कि जो जिसके कारण ओबेसिटी जो है वो हो सकती है कि ईटिंग टू मच, ओके, ज़्यादा खाना खाने से या एक्सेसिव फूड लेने से भी हो सकती है ओबेसिटी. जीनेटिक्स आल्सो रिस्पॉन्सिबल, स्ट्रेस, हार्मोनल इम्बेलेंस, पुअर स्लीप एंड सर्टेन मेडिकेशंस. और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो है कि हार्ट डिसीज, डायबिटीज, किडनी डिसीज, फैटी लीवर, cancer and high blood pressure. So these are the causes and consequences of a obesity. So this is about the body mass index, BMI, कि जिसका यहाँ पे पूरा classification दिया है कि समझो कि आपका body का BMI है less than 18.5, so it is called a underweight. If your BMI is between 18.5 to 24.9, then it is called a healthy weight. For overweight, the BMI is between 25 to 29.9. अब बात आती है obesity की, कि जब आपका BMI 30 से increase होके 39.9 होता है, तो जिसको हम obesity कहेंगे, and if your BMI is greater than 40, then it is called a severe obesity. So यह पूरा आप chart अच्छे से याद रखना जरूरी है, कि weight wise, category of a obesity and BMI. जिस तरह से आप देख सकते हैं कि जो underweight है, okay, less than 18.5, ये जो second person है, उसका BMI जो है वो normal है. फिर थोड़ा सा weight बढ़ता है, जिसको हम overweight कहेंगे थोड़ा. Then this one, it is a obese one, and this is extremely obesity. So ये जो है official as per WHO guidelines, this is the range of body mass index. कि normal है तो 18.5 to 24.9,
ओवरवेट 25 to 29.9, पॉइंट भी कंसिडर करना ही है बिकॉज एग्जाम के अंदर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर पॉइंट्स से ही क्वेश्चन पूछा जाता है, सो यू मस्ट हैव टू रिमेंबर द पॉइंट ऑल्सो. क्लास वन ओबेसिटी इट मीन्स 30 to 34.9, क्लास टू ओबेसिटी 35 to 39.9, एंड क्लास थ्री ओबेसिटी की जो हम कहेंगे एक्सट्रीम ओबेसिटी, तो जिसका बीएमआई होगा ग्रेटर देन 40. तो इस तरह से मेन बॉडी मास इंडेक्स को आप यूज करके ओबेसिटी का क्लास जो है वो कंसिडर कर सकते हैं कि कौन से क्लास की ओबेसिटी है, क्लास वन, क्लास टू और क्लास थ्री ओबेसिटी. ऐसे ही आप ओवरवेट, नॉर्मल वेट या फिर अंडरवेट भी डिटरमाइन कर सकते हैं. सो ओबेसिटी इन इन्फेंसी और चाइल्डहुड, इट इज ए हाइपर प्लास्टिक ओबेसिटी विच इंक्रीज द नंबर ऑफ एडिपोसाइट्स. एडिपोसाइट्स जो है वो इंक्रीज होते हैं इन ड्यूरिंग द इन्फेंसी एंड चाइल्डहुड को, जिसको कहा जाता है हाइपर प्लास्टिक ओबेसिटी. नेक्स्ट इन एडल्ट, एडल्ट के अंदर है हाइपरट्रॉफिक ओबेसिटी, इंक्रीज द साइज ऑफ एडिपोसाइट. ओके, सो इन्फेंसी के अंदर क्या हुआ, इंक्रीज द नंबर, उसके नंबर इंक्रीज हुए. आफ्टर दैट इन एडल्ट्स उसकी साइज इंक्रीज होगी. देन एक्सट्रीम ओबेस इंक्रीज द साइज एंड नंबर ऑफ एडिपोसाइट्स, इंक्रीज कंटेंट डबल अमाउंट ऑफ लिपिड एज ए लीन पर्सन. कि जो आपको नॉर्मल साइज हो या फिर नॉर्मल नंबर ऑफ एडिपोसाइट्स हो, कि जो हमारे बॉडी के अंदर जो फैट है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, पर जैसे जैसे फैट एक्सेसिव बढ़ता जाता है, ओके, उसका रीजन है कि इंक्रीज द नंबर ऑफ एडिपोसाइट्स एंड इंक्रीज इन द साइज ऑफ ए एडिपोसाइट, कि जो एडिपोस टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होते हैं, और जो एडिपोस टिश्यू है वो है फैट के लिए, कि जो फैट का जो स्टोरेज होता है इन ए एडिपोस टिश्यू. सो ओबेसिटी इस तरह से हम लिख सकते हैं कि हाइपर प्लास्टिक एंड हाइपर ट्रॉफिक. सो जीनेटिक्स भी अफेक्ट करते हैं ऑन ओबेसिटी. इट इज अराउंड 20 to 25% ओबेसिटी एंड जीनेटिक्स. हाउ जीन कॉन्ट्रीब्यूट्स टू द ओबेसिटी? सो वन मोर एबनॉर्मलिटी ऑफ ए पाथवे रेगुलेटिंग द फीडिंग सेंटर, एबनॉर्मलिटी ऑफ ए एनर्जी एक्सपेंडिचर एंड फैट स्टोरेज. सो अराउंड 20 to 25% जो है वो अफेक्ट करता है ऑन ए ओबेसिटी. इट इज ए जीनेटिक फैक्टर. दीज आर द कॉम्प्लिकेशंस ड्यू टू द ओबेसिटी. ओके, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि स्लीप एपनिया, इनफर्टिलिटी, गाउट, हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, कैंसर, कोरोनरी हार्ट डिसीज, गैलस्टोन्स, आर्थराइटिस एंड ऑल्सो अफेक्ट ऑन द क्वालिटी ऑफ लाइफ. तो यहाँ पे देख सकते हैं कि टाइप 2 डायबिटीज, ये जो डायबिटीज के अंदर आ जाएगा, हार्ट डिसीज हो सकते हैं, हाई ब्लड प्रेशर, सर्टेन कैंसर्स लाइक ब्रेस्ट, कॉलोन एंड एंडोमेट्रियल कैंसर, स्ट्रोक के चांसेस बढ़ जाते हैं, गैल ब्लैडर डिसीज कैन ऑल्सो अकर्स, फैटी लीवर डिसीज एंड हाई कोलेस्ट्रॉल. सो दीज आर द मेन कॉम्प्लिकेशंस ऑफ ए ओबेसिटी. सो वॉट इज द ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट ऑफ ए ओबेसिटी? सो बीएमआई कट ऑफ्स इन एब्सेंस ऑफ कॉमोरबिडिटी एंड बीएमआई कट ऑफ्स इन प्रेजेंस ऑफ कॉमोरबिडिटी. मतलब कि आप सर्जरी, ड्रग, सुपरवाइज लो कैलोरी डाइट एंड एक्सरसाइज, ये जो है सब कंसिडर कर सकते हो. सबसे नीचे हम बेस के अंदर देखें तो सबसे ज्यादा उस जिसका प्रपोजन है कि इंक्रीज द एक्सरसाइज, ईटिंग बिहेवियर मॉडिफिकेशन, ट्रीट कार्डियोवास्कुलर रिस्क फैक्टर, कि जिसके कारण जो है वो आप ओबेसिटी को डिक्रीज कर सके. इंक्रीज द एक्सरसाइज, डिक्रीज इन ए ओबेसिटी. आफ्टर दैट सुपरवाइज्ड लो कैलोरी डाइट, कि समझो कि आप लो कैलोरी डाइट लेते हो, उससे भी फर्क पड़ता है. देन थर्ड इट इज ए ड्रग. ओके, और ड्रग से भी समझो कि क्योर नहीं होता, तो फोर्थ ऑप्शन वी हैव, इट इज ए सर्जरी.
सो दिस इज अबाउट द ट्रीटमेंट ऑफ ओबेसिटी. अब हम डिस्कस करेंगे रिगार्डिंग द ड्रग्स. सो ओबेसिटी एंड जेनेटिक्स के बाद ये नेक्स्ट है जो ड्रग्स. ओके, सो ऑर्लिस्टेट कि जिसका मेन क्लास है पैंक्रियाटिक लाइपेज इनहिबिटर, देन सिबुट्रामाइन, सेरोटोनिन नॉरएपिनेफ्रिन रिअपटेक इनहिबिटर, रिमोनाबंड इट इज ए कैनाबिनॉइड्स टाइप 1 रिसेप्टर एंटागोनिस्ट कि जिसको हम CB1 रिसेप्टर एंटागोनिस्ट भी कहते हैं, लॉर्केसेरिन कि जो जून 2012 के अंदर अप्रूवल हुई है ड्रग, फेंटरमाइन एंड टोपिरामेट अप्रूवल इन जुलाई 2012, नाल्ट्रिक्सोन एंड बोप्रोपियोन इन सितंबर 2014 एंड लायरा ग्लूटाइड इन ए डिसम्बर 2014. सो डिटेल में हम देखते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज ए ऑर्ली स्टेट. ओके, सो यूज ऑफ ऑर्ली स्टेट इन ए ट्रीटमेंट ऑफ ओबेसिटी, तो वो कैसे काम करेगा. सो लाइपोस्टिटिन स्ट्रेप्टोमाइसिन टॉक्सी ट्राइसिनी जिसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है लाइपेस इनहिबिटर एंड इट इज ए इरिवर्सिबल लाइपेस इनहिबिटर. फार्माकोकाइनेटिक हम देखें तो वर्चुअली ऑल ऑफ इट एक्सक्रेटेड इन ए फेसिस. डोज 120 mg 3 times a डे. एडवर्स ड्रग रिएक्शन मालअब्सॉर्प्शन ऑफ डाइट्री फैट, फ्लैटस विथ डिस्चार्ज, फिकल अर्जेंसी, फैटी ऑयली स्टूल एंड इंक्रीज द डिफेकेशन एंड फैट सॉल्युबल विटामिन डी एंड ई एंड बीटा कैरोटीन, इंटरेक्शन विद द साइक्लोस्पोरिन. सो दीज आर अबाउट द ऑर्ली स्टेट कि मेन जो उसका क्लास है वो है लाइपेज इनहिबिटर. ओके, और उसके जो मेन साइड इफेक्ट्स है कि इंक्रीज द डिफेकेशन, फैट सॉल्युबल विटामिन डी ई एंड बीटा कैरोटीन एंड इट ऑल्सो इंटरेक्ट्स विद द साइक्लोस्पोरिन. नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट ड्रग है वो है सिबुट्रामाइन. तो उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है इनहिबिट द रीअपटेक सेरोटोनिन नॉरएपिनेफ्रिन एट हाइपोथैलेमिक साइट. ओके, सो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये कि मेनली मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में से कई बार क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू रिगार्डिंग द मैकेनिज्म ऑफ ए सिबुट्रामाइन. तो इट इनहिबिट द रीअपटेक ऑफ सेरोटोनिन नॉरएपिनेफ्रिन एट हाइपोथैलेमिक साइट. देन इट इंक्रीज द लेवल ऑफ 3 सब्सटेंस, एनहांस सेटाइटी, रिडक्शन इज द रिडक्शन इन वेट सर्कमटेंस. ओके, जो हमारे बॉडी का पार्ट है वेस्ट, उसका जो सर्कमफेरेंस है उसको जो है वो रिड्यूस करवाता है, डिक्रीज इन प्लाज्मा TGN, VLDL एंड इंक्रीज इन HDL. इट्स डोज इज ए 5 to 15 mg पर डे. एडवर्स रिएक्शंस आर ड्राई माउथ, कॉन्स्टिपेशन, इंसोम्निया, इंक्रीज ब्लड प्रेशर एंड डिक्रीज इन ए हार्ट रेट. बट मेन इसके लिए इम्पोर्टेंट है सिबुट्रामाइन का, वो है इनहिबिट द रीअपटेक ऑफ सेरोटोनिन एंड नॉरएपिनेफ्रिन एट हाइपोथैलेमिक साइट्स. ये आपको खास याद रखना है. देन नेक्स्ट ड्रग इज ए लॉर्केसेरिन. लॉर्केसेरिन इट इज ए सिलेक्टिव 5-HT2C रिसेप्टर एगोनिस्ट. ओके, ऑप्शन में आपको एंटागोनिस्ट भी दे सकते हो और आप जल्दी में एगोनिस्ट के बजाय एंटागोनिस्ट वाला ऑप्शन भी टिक कर सकते हो, बट यू हैव टू रिमेंबर दैट लॉर्केसेरिन इट इज ए सिलेक्टिव 5-HT2C रिसेप्टर एगोनिस्ट ड्रग. वॉट इज दिस मैकेनिज्म ऑफ एक्शन? डिक्रीज द फूड इंटेक थ्रू प्रो ओपियो मेलानो कॉर्टिन. ओके, इट डिक्रीज द फूड इंटेक. डोज इज 10 mg 2 times a day. ब्लूम ट्रायल इट वेट लॉस वॉज 3.6%. 3.6% जो है वो वेट जो है वो लॉस करवाता है इस चेक बाय द ब्लूम ट्रायल. नो डिफरेंस इन द डेवलपमेंट ऑफ वाल्वोलोपैथी बिटवीन द ड्रग ट्रीटेड एंड प्लेसिबो ट्रीटेड पार्टिसिपेंट एट 1 year.
Adverse reactions are headache, dizziness, and nausea are the main side effects of a lorcaserin. So, question kya pucha ja sakta hai from the lorcaserin? So, based on its MOA and its class. Lorcaserin is a selective 5-HT2C receptor agonist and decrease the food intake through pro-opiomelanocortin. Next drug is a phentermine and topiramate, jisko FEN-TPM short mein kaha jata hai. Phentermine and topiramate, approval by FDA in 2012, but not approval by EMA, European Medicinal Agency, and Food and Drug Administration ne usko approval kiya hai in 2012. Uski mechanism of action is not well understood. Equip and Concure trials, weight loss 9.3% and 8.6% respectively. Dose is 15 mg and 19 mg for FEN and TPM once a day. Adverse drug reactions are paresthesia, dry mouth, constipation, insomnia, dysgeusia, and decrease in a taste sensitivity. These are the main side effects associated with the FEN and TPM. Okay. Next drug, it is a naltrexone and bupropion. Uske mechanism of action combined to dampen the motivation that food brings, dopamine effect, and the pressure of eating. जिसको हम ओपियोइड इफेक्ट कहते हैं. इन ए रेंडमाइज डबल ब्लाइंड प्लेसिबो कंट्रोल ट्रायल 1742 एनरोल पार्टिसिपेंट एंड वेट लॉस वॉज ऑब्जर्व. इट इज ए 6.1%. डोज इज 32 mg एंड 360 mg रिस्पेक्टिवली फॉर नाल्ट्रिक्सोन एंड बुप्रोपियन. एडवर्स रिएक्शंस आर नोजिया, हेडेक, dizziness, vomiting, and dry mouth are the main side effects associated with the naltrexone. Next is liraglutide. Liraglutide is a GLP-1 receptor agonist. Okay, this is the most IMP question. What is the class or category? GLP-1 receptor agonist. It means glucagon-like peptide 1 receptor agonist, कि जिसको हम GLP-1 receptor agonist कहते हैं. Mechanism of weight loss effect via hypothalamic neural activation causing appetite suppression. Okay, कि जो appetite suppression करवाता है in a patient. Scale obesity and pre-diabetic trial 9.2% weight loss is observed. Dose is 3 mg once a daily, injected subcutaneous. Adverse reactions are nausea, vomiting, change in a bowel habits, and acute pancreatitis. So, liraglutide, it is a GLP-1 receptor agonist. Ye kaafi important hai, it is a Plenity. Plenity created by Boston Biotech Company. Galesis is a hydrogel capsule made with a proprietary blend of cellulose, a type of fiber, and a citric acid. In a first form of the FDA, Plenity has been approved for use with people with a body mass index 25 to 40. So, jo Plenity hai, okay, ye abhi new drug research hua hai, and it is created by Boston Biotech Company, and it is a hydrogel capsule. Okay, and it is used for the treatment of obesity with the BMI of 25 to 40. Others bhi kuch drugs hai ki jo use ki jati hai for obesity. It is a satelistate, inhibit the pancreatic lipase. It is in a phase 3 clinical trial. Next is GT-389255, pancreatic lipase inhibitor and fat binding hydrogel polymer. It is in a phase 2. Then
Third one, it is a TM38837 antagonist of CB1 cannabinoid receptor. It is in a phase 1. So experimentally inhibit the anabolic molecules, stimulate catabolic signals and gastric peptides. आगे देखते हैं, ये काफी एक इम्पोर्टेंट टेबल है कि एंटी ओबेसिटी मेडिकेशंस विच आर विड्रॉल फ्रॉम द मार्केट. ओके, कि ये जो मेडिसिंस मार्केट में आई बट ड्यू टू सम कॉम्प्लिकेशंस दे वेर विड्रॉल फ्रॉम द मार्केट. कि जो हमने आगे स्टडी किया कि फेनफ्लुरामाइन, ओके, इंट्रोड्यूस इन 1973 इन यूएस, मैकेनिज्म सिंपेथोमाइमेटिक एमाइन, इट इज ए एपेटाइट सप्रेशन. Withdrawal in 1997 due to the valvular heart disease and pulmonary hypertension. Okay, this is the FDA status of the reason of withdrawal from the market. Then, dexfenfuramine introduced in 1996 in US. Same mechanism as a fenfluramine, appetite suppression, and it is also withdrawal from market in 1997. Due to the same side effects like valvular heart disease, pulmonary hypertension. Then rimonabant, it is a CB1 receptor blocker, selective CB1 receptor blocker, not approval in US, concern over psychiatric side effect, withdrawal in 2009, potential of serious psychiatric disorders, and temporarily withdraw in 2002. सो ओनली यूरोप में ही इंट्रोड्यूस हुई, नॉट अप्रूवल इन यूएस. तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि विच ऑफ द फॉलोइंग ड्रग इज नॉट अप्रूवल इन यूएस ड्यू टू द कंसर्न ओवर साइकेट्रिक साइड इफेक्ट्स. तो इट इज ए रिमोनाबंट, अप्रूवल इन यूरोप इन 2006 बट नॉट अप्रूवल इन यूएस, एंड इट इज विड्रॉल फ्रॉम द मार्केट इन ईयर ऑफ 2009. देन सिबुट्रामाइन, जो हमने आगे स्टडी किया कि इट इज अ सिलेक्टिव कंबाइंड सेरोटोनिन एंड नॉरएड्रेनालिन रिअपटेक इनहिबिटर, और उसका मेन मैकेनिज्म है एपेटाइट सप्रेशन. 1997 में यूएस में अप्रूवल हुई एंड 2001 के अंदर यूरोप के अंदर. इन दिस विड्रॉल इन 2010 ड्यू टू द इंक्रीज इन द रिस्क ऑफ हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक इन हाई रिस्क कार्डियक पेशेंट्स. सो एंटी ओबेसिटी ड्रग्स में से जो मार्केट में से विड्रॉल की गई ड्रग्स है, ये आपको खास याद रखनी है कि दिस सिबुट्रामाइन, रिमोनाबन, डेक्स फेनफ्लुरामाइन एंड फेनफ्लुरामाइन. ये जो टोटल चार ड्रग्स है वो मार्केट में से विड्रॉल कर दी गई है. नेक्स्ट है कॉमनली यूज एंटी ओबेसिटी मेडिसिकेशंस, की जो हमने आगे भी स्टडी किया है. ओके, इसमें से कुछ और है कि फेंटरमाइन, आफ्टर दैट डाइथाइल प्रोपियन एंड जोनिसामाइड. ओके, सो फेंटरमाइन इट इज ए सिंपेथोमाइमेटिक एमाइन, इट इज ए एपेटाइट सप्रेसेंट. ओके, एंड इफेक्ट ऑन वेट मैनेजमेंट ऑफ सिलेक्टेड, इट इज 3.6 kg प्लेसिबो सब ट्रेटेड वेट लॉस इन स्टडीज रेंजिंग फ्रॉम 2 to 24 weeks. Similarly, second it is a diethylpropion, उसके भी mechanism same है, it is a short term weight sympathomimetic amine and it is a appetite suppression. और ये काफ़ी important है, zonisamide, it is a anti-convulsion agent, it is a anti-convulsion agent used in a treatment of obesity. इसके side effects से आप देख सकते हैं कि increase the nervousness, sweating, tremor, gastrointestinal adverse effect, hypersomnia, fatigue and insomnia वगैरह जो इसकी main side effects है. Another drug it is a topiramate and next is the orlistat. It is a pancreatic lipase inhibitor जो हमने आगे study की. And topiramate की जो mechanism action है वो same, it is a anti-convulsant agent. After that, monotherapies and combinations therapy also used in a treatment of obesity. So these are the monotherapy, because जो सिर्फ only single जो use होते कि lorcaserin है, liraglutide, tesofensine and
सेटिलिस स्टेट, ओके, कि जिसके मेकेनिज्म है कि हाईली सिलेक्टिव 5HT 2C रिसेप्टर एगोनिस्ट लॉर्केसेरिन GLP-1 एनालॉग लायराग्लुटाइड एंटी कन्वर्जन एजेंट टेनोफेंसाइन एंड सेटिलिस स्टेट इट इज ऑल्सो एंटी कन्वर्जन एजेंट. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वेट लॉस एज अ ड्रग एंड ऑल्सो एज अ प्लेसिबो. एंड दीज आर द टू मेन कॉम्बिनेशन थेरापी विच इज यूज इन ए ट्रीटमेंट ऑफ ओबेसिटी. तो वन ड्रग इट इज ए क्विनेक्सा, QNEXA, क्विनेक्सा, कि जो कॉम्बिनेशन है फेंटरमाइन एंड टॉपिरामेट. जो हमने आगे देखा कि कॉम्बिनेशन के अंदर फेंटरमाइन एंड टॉपिरामेट दोनों यूज होते हैं एज अ ब्रांड नेम क्विनेक्सा एंड क्वांट्रेव, बुप्रोपियोन एंड नाल्ट्रिक्सोन, कि जो दोनों कॉम्बिनेशंस के अंदर यूज होते हैं इन ट्रीटमेंट ऑफ ए ओबेसिटी. सो टेबल वाइज भी आप याद रख सकते हो और चार्ट वाइज, और यू कैन ऑल्सो क्रिएट योर ऑन नोट्स फ्रॉम दिस वीडियो लेक्चर. यू कैन ऑल्सो ज्वाइन अवर जीपेट टेस्ट सीरीज, फार्मासिस्ट टेस्ट सीरीज एंड ड्रग इंस्पेक्टर टेस्ट सीरीज बाय डाउनलोड अवर मोबाइल एप्लीकेशन फार्मारॉक्स फ्रॉम गूगल प्ले स्टोर. और यू कैन ऑल्सो कॉन्टैक्ट फॉर मोर इन्फॉर्मेशन ऑन 9016312020 टू सब्सक्राइब योर टेस्ट सीरीज एंड प्राइस इज ओनली 100 rupees फॉर ए 1 year. You can also join our WhatsApp group by send your name and city name and WhatsApp it to 94261-80836. Pharmarox, the way of success.